दोस्तों 1000 डे ट्रेडिंग चैलेंज का आज है डे 37। तो आज के दिन अगर आप मार्केट को देखोगे अभी टाइम देखो पहले 2:23 मेरा ब्रोकर आईडी देख लो। ठीक है, क्योंकि डेली आपको दे रहा हूँ तो आपको कुछ चीज़ें चेक करना चाहिए, हम दूसरा आईडी दे रहे हैं या वही आईडी दिखा रहे हैं। देखो IO3459, तो ये मेरा ब्रोकर आईडी है जिसमें मैं डेली ट्रेड कर रहा हूँ और आपको दिखा रहा हूँ। ठीक है, तो आज डेट भी देख लो आप 25 जुलाई। ठीक है, तो अभी टाइम है 2:23 और मार्केट है निफ्टी 24,845 और 24,800 का कॉल 155 में और 25,000 की पुट की प्राइस अभी 209 रुपीज़ चल रहा है। ठीक है, तो क्या यहाँ से आप कोई ट्रेड नया ले सकते हो? तो आपको कुछ चीज़ें चलो साथ में एनालिसिस करते हैं। तो अगर यहाँ पे हम मार्केट को देखेंगे तो एक यहाँ पे हैंगिंग मैन कैंडल देख पा रहे हो 15 मिनट्स के टाइम फ्रेम में निफ्टी में, बट यहाँ पे वही चीज़ ग्रीन कलर में है जो रेड कलर में था। ठीक है, बट कॉल में ग्रीन कलर में है और अगर पुट में देखोगे तो पुट में भी आपको ग्रीन कलर में ही दिख रहा है, बट वो साइज में थोड़ा सा बड़ा है उसका बॉडी। तो इसमें आपको क्या चीज़ सीखने को मिलता है? इसमें ये चीज़ सीखने को मिलता है कि आपको वहाँ पे कहीं ना कहीं ये देखने को मिल रहा है कि पुट साइड में लोग ज़्यादा है, कि मार्केट पुट साइड जाने की चांसेस ज़्यादा है। बट क्या हमने इधर कोई ट्रेड लिया? द आंसर इज़ नो। आगे मैं अपना ऑर्डर्स बुक भी दिखाऊंगा, पोजीशन भी दिखाऊंगा, मैं कहाँ लिया या नहीं लिया। ठीक है, तो ऐड करिए, थोड़ा सा एनालिसिस कर लेते हैं। अगर 25,000 में मार्केट खुलता है तो यहाँ से मार्केट ने नीचे आया, नीचे आने के बाद वापस वो ऊपर गया। ठीक है, पहले तो नीचे आया उसके बाद वापस ऊपर गया। तो अगर रिवर्सल आया है तो अगर उसको ऊपर जाना होता तो वो यहाँ से कंटिन्यू करता। तो पुट साइड अगर हमको जाना है तो ऑलरेडी आप देखोगे यहाँ पे गैप डाउन हुआ है। तो गैप डाउन के बाद आपको पता है पुट साइड जाना कितना रिस्की होता है। तो मोस्ट ऑफ द टाइम गैप डाउन के बाद मार्केट नीचे नहीं गिरता, वो बाउंस बैक हो जाता है। तो वही चीज़ हुआ ले कैंडल में, वो बाउंस बैक होके आ गया। तो मेरे को लगा कि ये अब ऊपर ही जाएगा, तो बल्कि मैंने अवॉइड किया, चलो ब्रेकआउट करने देते हैं। ब्रेकआउट के बाद कहीं ना कहीं अगर वापस आएगा तो हम ट्रेड लेंगे, यानी सपोर्ट में। बट ये चीज़ नहीं हुआ, यहाँ से अचानक दूसरे कैंडल पे ही मार्केट गिर गया। तो अब अगर गिर गया है तो यहाँ से हमें डाउन साइड जाने के लिए और रिस्क हो गया, क्योंकि लगातार कुछ दिनों से निफ्टी जो है वो लगभग 150-160 पॉइंट पे ही मूव कर रहा है। तो इसीलिए हमने यहाँ पे अगर यहाँ पे ट्रेड लेते तो हमारा रिस्क जो है वो अगर 928 पे हम ट्रेड लेते तो 25,000 के ऊपर हमारा स्टॉप लॉस रखना पड़ेगा। तो यानी लगभग 100 पॉइंट का हमारा स्टॉप लॉस है, तो हमें 200 पॉइंट का अगर टारगेट लेना है तो निफ्टी को जाना पड़ेगा 24,700। ठीक है, तो जो कि थोड़ा सा मेरे को मुश्किल लग रहा था, इतना पॉइंट गिरेगा या नहीं। तो 50-50 चांसेस है, ऐसा नहीं है गिर नहीं सकता, हाँ गिर सकता है, बट 50-50 चांसेस है। तो हमें वही ट्रेड लेना चाहिए जिसमें प्रोबेबिलिटी ज़्यादा हो। बट हालांकि हर एक ट्रेड का प्रोबेबिलिटी 50% ही है, बट रिस्क रिवार्ड को देखेंगे और अभी कुछ दिनों के बाद अगर मार्केट को देखेंगे तो उस हिसाब से मुश्किल है थोड़ा सा, तो इसलिए हमने यहाँ पे ट्रेड नहीं लिया। तो भाई कॉल साइड में जा सकते हैं? नहीं, कॉल साइड में हमने इसलिए क्योंकि 25,000 में कॉल रेटिंग था, सेलिंग प्रेशर है, तो कोई ऐसा रिवर्सल कैंडल जो आपको मजबूती से आपको ऊपर लेके जाए ऐसा दिख नहीं रहा था। हाँ, यहाँ पे देखो लगभग आया था लगभग 12 बजे के बाद, तो तब तक मार्केट को नहीं देखे थे यहाँ। ठीक है, ऑलरेडी हम यहाँ पे मस्जिद में जा चुके हैं। ठीक है, लगभग देर के बाद इस कैंडल पे, अगर इस कैंडल पे भी देखोगे तो हम शायद यहाँ पे ट्रेड नहीं लेते। इसलिए नहीं लेते क्योंकि आज पूरा दिन ये प्रेशर सेलिंग साइड में ज़्यादा आ रहा है। ठीक है, ऊपर जाने के लिए जो मूवमेंट चाहिए, एक रेंज को तोड़ना चाहिए, वो नहीं हुआ। नॉर्मली हम अगर ऐसे पैटर्न दिखते हैं तो हम बाय में जाते हैं अगर दूसरा दिन होता तो, क्योंकि आज एक लेवल को तोड़ के मार्केट नीचे सस्टेन कर रहा है जो कि 25,000 की लेवल। ठीक है, तो इसलिए हम वेट नहीं, और वो सब हो गया। अगर कॉल साइड में कॉल का प्रीमियम भी डाउन है और पुट का प्रीमियम ऊपर आके यह हुआ है। अगर टाइम देखोगे यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है 10:30। ठीक है, से मार्केट का जो पुट में हाई था उसी के आसपास अभी भी है। तो क्या होता, हम ट्रेड भी ले लेते पुट साइड में तो कुछ नहीं होता ना। अगर ट्रेड लेना होता तो यहाँ से लेना होता जहाँ से प्रोबेबिलिटी बहुत कम था वो नहीं ऊपर जाने का। अब हो गया
तो सब कुछ बोल सकते हैं मार्केट होने के बाद, बट हमें प्रोबेबिलिटी देखना है, रिस्क रिवॉर्ड देखना है, क्या आपको मिल सकता है या नहीं, कितना % चांसेस है उस हिसाब से। अब कुछ दिन ऐसा होता है कि मार्केट तो जाता है बट आपके हिसाब से नहीं होता है वो चीज़, तो उस दिन आपको अगर कन्फ्यूजन में हो तो आपको अवॉइड करना ज़्यादा बेटर है। भाई ट्रेड ना करना कोई बुरी बात नहीं है, ट्रेड ना करना अच्छी बात है, आपको पैसा बचेगा। अगर वही ट्रेड करके आप नुकसान करते, अगर मैं मान के चलो यहाँ पे कोई ट्रेड ले लिया कॉल साइड में, फिर मैंने नुकसान कर दिया, फिर अपने आप को मैं सोचता कि यार ये एनालिसिस में नहीं था, फिर भी हमने ट्रेड ले लिया, मार्केट जा रहा है बोल के। तो मार्केट जा रहा है बोल के हमें एंट्री नहीं करना है, सोच समझ कर मनी मैनेजमेंट के हिसाब से, देन प्रोबेबिलिटी के हिसाब से हर एक चीज़ देखते हुए ट्रेड लेना है। आपका रिस्क रिवॉर्ड मेंटेन हो सकता है या नहीं वो देखना ज़्यादा ज़रूरी है। तो अभी टाइम भी 2:30 के आसपास है, तो यहाँ से अभी ट्रेड भी नहीं ले सकते, क्योंकि यहाँ पे देखो अगर यहाँ पे ट्रेड लेंगे तो मार्केट किसी भी साइड जा सकते हैं, और रिस्क रिवॉर्ड क्या मेंटेन करेंगे यहाँ से। अगर देखो अगर हम पुट में जाएंगे तो पूरा ऊपर में स्टॉप लॉस लेना पड़ेगा, अगर कॉल में जाएंगे तो नीचे स्टॉप लॉस ले सकते हैं, बट कॉल में जाने के लिए अभी ऊपर मार्केट क्या जाएगा, तो ये लास्ट टाइम पे ट्रेड लेना मेरे हिसाब से तो सही नहीं है। तो ऑर्डर्स बुक में चलते हैं। अभी ये देखो मेरे ऑर्डर्स बुक में कोई ऑर्डर्स नहीं है। पोजीशन में देखोगे तो कोई पोजीशन नहीं है, यू डोंट हैव एनी पोजीशन येट। तो मैं पेशेंस इसलिए दिखाया क्योंकि मुझे पैसे को बचाना ज़्यादा इम्पोर्टेंट लगता है, रिस्क रिवॉर्ड को मेंटेन करना ज़्यादा इम्पोर्टेंट लगता है। तो अगर आपको ये सारी चीज़ सीखना है तो मेरे चैनल पे लॉन्ग वीडियोज़ है, वो आप देख सकते हो। आशा करते हैं वो वीडियो आपको फ़ायदा देगा। तो मनी मैनेजमेंट, पेशेंस, देन टेक्निकल एनालिसिस सारी चीज़ सीखना है तो मेरा लॉन्ग वीडियोस आप देख सकते हो, ठीक है, हर एक डे का। देन शॉर्ट वीडियोस में भी कुछ थोड़ा बहुत है, ज़्यादा नहीं है, बट लॉन्ग वीडियोस में ज़्यादा अवेलेबल है। तो वो देखो, सीखो एंड कमेंट करो वीडियो में के नीचे, क्योंकि कमेंट करोगे तो हम मोटिवेट रह पाते वीडियो आपको देने के लिए। सो थैंक यू एवरीवन, मिलते हैं कल।